कॉलोनियों पर हुक्मरानी वादी ए गुम इन सीरियल किस्त। रवि दिल्ली का रहने वाला था और मेरे बुजुर्ग दिल्ली ही से हिजरत करके कराची में आबाद हुए थे उस शाम जब हम एक साथ बैठे सूरज को सरसब्द वादी में अपना सफर तमाम करते हुए देख रहे थे बात फूल वालों की सैज से शुरू हुई और हल्दीराम और करीम होटल के जायकेदार खानों तक जा पहुंची इससे पहले कि हमारी आंखों में आंसू आ जाते मैंने कहा अंग्रेजों के तसलुक ने शायद हिंदुस्तान के बासियों को एक दूसरे से ज्यादा मजबूती से जोड़ दिया था उन्नीसवीं सदी का आखिर वो जमाना है कि जब बरतानवी राज में सूरज गुरूब न होता था बल्कि उस दौर में तो कुछ यूं लगता था कि जैसे यूरोप के मालिक मसलन बर्तानिया फ्रांस और जर्मनी ने अफ्रीका को भी किसी केक की तरह टुकड़े टुकड़े करके अपनी हबिस इकतदार की प्लेट में डाल दिया हो इधर हिंदुस्तान पर बरतानिया तनहा ही काबिज था यूरोप उन दिनों चीन में भी अपनी जड़ें मजबूत करने में मसरूफ था यूरोपियन ममालिक अपने जेर असर इलाकों या कॉलोनी से अपनी फैक्ट्रियों के लिए खाम माल हासिल किया करते थे और फिर कॉलोनियों में बसने वालों की मार्केट में अपना तैयारशुदा माल बेचा करते थे इन ममालिक खुदगर्जी अपनी जगह लेकिन ये बात भी मानने वाली है कि कॉलोनियों के इस निजाम ने एशिया और अफ्रीका के ममालिक में बेहतर इंसानी और कानून की का रास्ता भी हमवार किया था। रवि कहने लगा, हमारा में ग्राहम बेल ने टेलीफोन ईजाद कर लिया और उसके सिर्फ तीन बरस बाद थॉमस एल्वा एडिसन ने बिजली का बल तारीख में पहली बार न्यूयॉर्क रोशनियों से जगमगा उठा था अठारह सौ चौरासी में लंदन की सड़कों और इमारतों के नीचे अंडरग्राउंड रेलवे और शिकागो में होम इंश्योरेंस बिल्डिंग यानी दुनिया का पहला स्काई स्क्रेपर तामीर हुआ एक ही साल बाद कार्ल बेंस ने दुनिया की पहली मोटरकार बनाई जो पेट्रोल से चलती थी और उसकी रफ्तार सिर्फ 10 मील फी घंटा थी अट्ठारह में अमरीकी स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी को न्यूयॉर्क हार्बर के नजदीक एक छोटे से जजीरे पर इसतादा किया गया उधर पेरिस में अठारह में गस्टैफ आइफल ने लोहे की सलाखों से फन तामीर का शाहकार आइफल टावर तामीर किया चीन में अठारह में बॉक्सर्स के नाम से मगरबी तसल्ल के खिलाफ बगावत तो शुरू हुई थी लेकिन वहां की मगरब नवाज कुतों ने अपने आकाओं की मदद से उस बगावत को कुचल दिया था जारी है वैल्यूवर्सिटी